ये कहानी है सुखपुर गांव की। एक ऐसा गांव जहां हर सुबह पक्षियों की मधुर आवाज से होती थी। चारों ओर घने जंगल, स्वच्छ हवा, निर्मल नदी और खुशहाल लोग। यहाँ के लोगों की सबसे बड़ी दौलत धन नहीं बल्कि प्रकृति थी। इन पेड़ों ने वर्षों तक इस गांव को गर्मी, सूखा और बाढ़ जैसी अनेक आपदाओं से बचाया था। लेकिन कुछ लोगों का लालच इस स्वर्ग को नर्क में बदलने वाला था। बच्चा पेड़ को गले लगाते हुए, दादाजी, ये पेड़ कितने बड़े हैं? क्या ये हमेशा ऐसे ही रहेंगे? दादाजी मुस्कुराते हुए, हाँ बेटा, अगर हम इनकी रक्षा करेंगे तो ये भी पूरी जिंदगी हमारी रक्षा करेंगे। मैं बड़ा होकर बहुत सारे पेड़ लगाऊंगा। यही सोच हर इंसान की होनी चाहिए। अचानक दूर सड़क पर एक काली एसयूवी गांव की ओर आती दिखाई देती है। धूल उड़ती है। गांव वाले आश्चर्य से देखते हैं। एसयूवी रुकती है। उसमें से पहले उतरता है बिजनेसमैन, उसके पीछे उतरता है नीता। दोनों सीधी मुखिया के घर की ओर जाते हैं। मुखिया दरवाजा खोलता है। आइए, आप लोगों का इंतजार था। तीनों अंदर जाते हैं। बिजनेसमैन धीरे से एक भारी बैग टेबल पर रखता है। बैग खुलता है। अंदर नोटों की गड्डियां। मुखिया की आंखें चमक उठती हैं। इतने सारे पैसे? ये तो बस शुरुआत है। अगर जंगल कट गए तो यहाँ फैक्ट्री बनेगी, करोड़ों का फायदा होगा। आपका हिस्सा अलग रहेगा, लेकिन गांव वाले कभी नहीं मानेंगे। नीता हंसते हुए, लोग 2 दिन चिल्लाएंगे, फिर चुप हो जाएंगे, और अगर कोई ज्यादा बोले तो उसे मैं संभाल लूंगा। लेकिन जंगल? बिजनेसमैन बात काटते हुए, पेड़ फिर लग जाएंगे, मौका दोबारा नहीं मिलेगा। मुखिया कुछ पल सोचता है। धीरे धीरे पैसों वाला बैग अपनी ओर खींच लेता है। ठीक है, कल से पेड़ कटना शुरू हो जाएगा। तीनों जोर से हंसते हैं। घर की खिड़की के बाहर एक ग्रामीण उनकी बातों का कुछ हिस्सा सुन लेता है। वह घबरा जाता है। जब इंसान का विवेक लालच के सामने हार जाता है, तब विनाश की शुरुआत हो जाती है। उस दिन इस गांव की किस्मत बदल चुकी थी। अगली सुबह कुछ मजदूर कुल्हाड़ियां और मशीनें लेकर खड़े हैं, लेकिन उनके चेहरों पर खुशी नहीं, सिर्फ डर और मजबूरी है। भाइयों, हम बचपन से इन जंगलों में पले बढ़े हैं। इन पेड़ों को काटते हुए हाथ कांप रहे हैं। लेकिन अगर काम नहीं किया तो साहब हमारा कर्ज बढ़ा देंगे। मेरी बेटी की दवाई भी उन्हीं के पैसे से चल रही है। मैं क्या करूं? काश कोई और रास्ता होता। अचानक बिजनेसमैन अपनी गाड़ी से उतरता है। उसके साथ 2 आदमी भी हैं। बिजनेसमैन गुस्से में, अभी तक एक भी पेड़ नहीं गिरा। साहब, हम... बिजनेसमैन चिल्लाकर, बहाने मत बनाओ। ये जंगल पूरे गांव की जान है। अगर आज काम नहीं हुआ तो तुम्हारा कर्ज दुगना कर दूंगा, और याद रखना, तुम्हारे परिवार की जिम्मेदारी मेरी नहीं होगी। मजदूर डर जाते हैं। हम मजबूर हैं। भगवान हमें माफ करना। वो कुल्हाड़ी उठाता है। जिस कुल्हाड़ी की चोट पेड़ पर पड़ रही थी, उसका दर्द पूरी जंगल को महसूस हो रहा था। प्रकृति चुप थी, लेकिन हमेशा के लिए नहीं। दूर आसमान में काले बादल धीरे धीरे इकट्ठे होने लगते हैं। सुबह का समय। सूरज की रोशनी पेड़ों के बीच से छनकर आ रही है, लेकिन आज जंगल की शांति टूट चुकी है। एक के बाद एक मशीनें चालू होती हैं। मजदूर भारी मन से पेड़ काटना शुरू करते हैं। हर वार के साथ लकड़ी की आवाज पूरी जंगल में गूंजती है। एक विशाल पेड़, उसकी छाल पर बच्चे का नाम लिखा है, आरव, प्रकृति। कुल्हाड़ी उसी जगह पड़ती है। रुको, ये हमारा पेड़ है, इसे मत काटो। बेटा, काश मैं तुम्हारी बात मान पाता। बिजनेसमैन गुस्से में, काम बंद क्यों हो गया? साहब, बच्चा
बच्चे से नहीं, पैसों से घर चलता है। काटो। पेड़ गिरने लगता है। उस पर बैठे पक्षी घबरा कर उड़ जाते हैं। एक गिलहरी अपना घोंसला छोड़ देती है। बंदर अपने बच्चों को लेकर दूसरी तरफ भागते हैं, बच्चा रोते हुए। मत काटो, इनका घर टूट जाएगा। बेटा, आज सिर्फ पेड़ नहीं गिर रहे, हमारा भविष्य गिर रहा है। हर गिरता हुआ पेड़ सिर्फ लकड़ी नहीं था, वो हजारों पक्षियों का घर, जानवरों का आश्रय और गांव की सुरक्षा था। लेकिन लालच को ये सब दिखाई नहीं देता। गांव वाले इकट्ठा होते हैं, महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग, किसान, सबके हाथों में बैनर्स। पेड़ बचाओ, जंगल बचाओ, प्रकृति बचाओ। मुखिया अपने घर से बाहर आता है। उसके पीछे बिजनेसमैन और नेता खड़े हैं। मुखिया जी, ये जंगल हमारे पूर्वजों की अमानत है, इन्हें मत कटवाइए। मैं गांव के विकास के लिए काम कर रहा हूँ। अगर जंगल ही नहीं बचेंगे तो विकास किसका होगा? हमारे बच्चे किस हवा में सांस लेंगे? पेड़ बारिश को रोकते नहीं, बल्कि मिट्टी को बहने से बचाते हैं। तुम लोग कुछ नहीं जानते। यहाँ फैक्ट्री बनेगी, सबको नौकरी मिलेगी। अगर गांव ही नहीं बचेगा तो नौकरी किस काम की? बच्चा पेड़ का छोटा पौधा हाथ में लेकर, मुखिया जी, इसे मत कटवाइए, ये भी बड़ा होकर पेड़ बनेगा। मुखिया नजरें फेर लेते हैं। मैं फैसला कर चुका हूँ। बिजनेसमैन धीरे से मुखिया को बोलता है। ज्यादा बात मत करो, काम चालू रहने दो। नेता भीड़ की ओर देखकर बोलता है। जो लोग विरोध करेंगे उन पर कार्रवाई होगी। भीड़ में सन्नाटा छा जाता है। कुछ लोग डर जाते हैं, लेकिन दादाजी आगे बढ़ते हैं। डर कर चुप रहने से आने वाली पीढ़ियां हमें कभी माफ नहीं करेंगी। भीड़ फिर जोर से नारे लगाने लगती है। जंगल बचाओ, प्रकृति हमारी माँ है। जब सत्ता और लालच साथ खड़े हो जाएं, तो सच बोलना सबसे बड़ी हिम्मत बन जाती है। शाम का समय, आसमान में काले बादल छा चुके हैं। हवा तेज हो रही है, पेड़ों की शाखाएं जोर से हिल रही हैं। पक्षी अपने घोंसलों की ओर जल्दी जल्दी लौट रही हैं। गाय और बकरियां बेचैन होकर इधर उधर घूम रही हैं। कुत्ते लगातार भौंक रही हैं। दादाजी, जानवर इतने डरे हुए क्यों हैं? जानवर आने वाले खतरे को इंसानों से पहले महसूस कर लेते हैं। बिजनेसमैन अपनी गाड़ी में बैठकर हंस रहा है। बारिश आएगी तो पेड़ जल्दी गिरेंगे, काम और आसान हो जाएगा। और जितनी जल्दी जंगल साफ होगा, उतनी जल्दी हमारी कमाई शुरू होगी। दोनों जोर से हंसते हैं। पेड़ काटने वालों का मुखिया आसमान की ओर देखता है। मुझे अच्छा नहीं लग रहा, ऐसा मौसम पहले कभी नहीं देखा। लगता है प्रकृति हमसे नाराज है। प्रकृति पहले संकेत देती है, फिर चेतावनी। लेकिन जब इंसान हर चेतावनी को अनदेखा कर देता है, तो उसका उत्तर बहुत कठोर होता है। कुछ ही क्षणों बाद बारिश की पहली बूंद धरती पर गिरती है, फिर दूसरी, फिर तीसरी, और देखते ही देखते मूसलाधार बारिश शुरू हो जाती है। जिस मिट्टी को कभी पेड़ों की जड़ों ने मजबूती से थाम रखा था, आज वही मिट्टी अपना सहारा खो चुकी थी। रात का समय, पूरा आसमान काले बादलों से ढका हुआ है। तेज हवा पूरे गांव में सनसनाती हुई बह रही है। कुछ ही घंटों में बारिश ने अपना विकराल रूप ले लिया। वो जंगल जो वर्षों तक इस पानी को अपने भीतर समेट लेता था, आज वहां पेड़ों की जगह सिर्फ उजड़ी हुई जमीन थी। बारिश का पानी गलियों में भरने लगता है। बच्चे खिड़की से बाहर देख रहे हैं। माँ, इतनी तेज बारिश मैंने कभी नहीं देखी। डरो मत बेटा, भगवान सब ठीक करेंगे। लेकिन उसकी आंखों में भी डर साफ दिखाई देता है। मुखिया अपने बड़े घर की खिड़की से बारिश देख रहा है। उसके चेहरे पर चिंता की हल्की रेखाएं हैं। इतनी तेज बारिश, ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ। बिजनेसमैन फोन पर बात कर रहा है। बारिश रुकते ही काम फिर शुरू कर देना।
एक भी पेड़ खड़ा नहीं बचना चाहिए। पेड़ काटने वालों का मुखिया अपने साथियों के साथ ही टीन की छत के नीचे खड़ा है। वो पहाड़ी की ओर देखता है। देखो, मिट्टी बह रही है। अगर बारिश ऐसी ही चलती रही तो पहाड़ टूट सकता है। हमें गांव वालों को सावधान करना चाहिए। मिट्टी लगातार बह रही है। छोटी छोटी चट्टानें नीचे गिरने लगती हैं। जब पेड़ नहीं रहते तो उनकी जड़ें भी मिट्टी को संभाल नहीं पाती। अब पहाड़ का धैर्य भी टूटने वाला था। अचानक एक भयानक आवाज पूरे गांव में गूंजती है, जिस आखिरी की चेतावनी कई दिनों से दे रही थी। वो अब एक भयानक आपदा बन चुका था। औरत चिल्लाती हुई, भागो, पहाड़ टूट रहा है। लोग अपने बच्चों को लेकर भाग रहे हैं। कोई बुजुर्ग को सहारा दे रहा है, कोई गाय की रस्सी खोल रहा है। माँ, मुझे डर लग रहा है। मेरा हाथ मत छोड़ना। पेड़ काटने वालों का मुखिया दौड़कर दादाजी को संभालता है। बाबा, जल्दी आइए, बाकी लोगों को भी बचाओ। मिट्टी और चट्टानी गांव के किनारे बनी दो छोटे घरों को अपनी चपेट में ले लेती हैं। दीवारें टूट जाती हैं। पेड़ों की ठूंठ बहती हुई दिखाई देते हैं। मुखिया ये सब देखकर स्तब्ध रह जाता है। मुखिया कांपती आवाज में, हे भगवान, ये क्या हो गया? बिजनेसमैन अपनी गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन रास्ता मिट्टी से बंद हो चुका है। नहीं, मुझे यहां से निकलना होगा। नीता घबराकर फोन मिलाता है। हेलो, कोई जवाब क्यों नहीं दे रहा? फोन नेटवर्क नहीं पकड़ रहा। मिट्टी का बहाव रुकता है। पूरा गांव कीचड़ से भर चुका है। हर तरफ सन्नाटा। बारिश धीरे धीरे कम होने लगती है। कुछ ही मिनटों में वर्षों की मेहनत, सैकड़ों सपने और अनगिनत खुशियां मिट्टी के नीचे दब चुकी थीं। जहां कभी हरियाली थी, अब वहां विनाश दिखाई देता है। सुबह हो चुकी है। बारिश रुक गई है। सूरज की हल्की किरणें बादलों के बीच से निकल रही हैं, लेकिन पूरा गांव तबाह है। प्रकृति बदला नहीं लेती, वो केवल संतुलन बनाती है। जब इंसान उस संतुलन को तोड़ता है तो परिणाम पूरी मानवता को भुगतना पड़ता है। मुखिया गांव के बीच खड़ा रहकर चारों ओर तबाही देख रहा है। मुखिया की आंखों में आंसू आते हैं। मैंने अपने ही गांव को बर्बाद कर दिया। दादाजी धीरे धीरे उसके पास आते हैं। मुखिया जी, हमने आपको रोका था, लेकिन आपने लालच की बात सुनी, प्रकृति की नहीं। मुखिया सिर झुका लेता है। बिजनेसमैन दूर खड़ा सब कुछ देख रहा है। उसके चेहरे पर अब घमंड नहीं, सिर्फ डर है। मैंने सिर्फ पैसे के बारे में सोचा। नेता घबराकर, अगर लोगों को सच पता चल गया तो हम बच नहीं पाएंगे। पेड़ काटने वालों का मुखिया उनकी बातें सुन लेता है। वो अपने साथियों की ओर देखता है। अब बहुत हो चुका, आज सच सबके सामने आएगा। बाकी मजदूर सहमति में सिर हिलाते हैं। सच को जितना भी दबाया जाए, एक दिन वो स्वयं सामने आ ही जाता है। सुबह का समय। बारिश रुक चुकी है। गांव वाले टूटे हुए घरों के बीच खड़े हैं। कुछ लोग मलबा हटा रहे हैं, कुछ अपने सामान की तलाश कर रहे हैं। पूरा वातावरण दुख और सन्नाटे से भरा हुआ है। पेड़ काटने वालों का मुखिया अपने साथियों के साथ गांव की चौक की ओर चलता है। उनके चेहरे पर अपराध बोध और हिम्मत दोनों दिखाई देते हैं। जब इंसान अपनी गलती स्वीकार करने का साहस करता है, तभी न्याय की शुरुआत होती है। पेड़ काटने वालों का मुखिया गांव वालों के सामने हाथ जोड़कर, भाइयों और बहनों, हम आप सबसे माफी मांगना चाहते हैं। तुम लोगों ने हमारे जंगल काट दिए। हाँ, लेकिन हमने ये अपनी खुशी से नहीं किया। तो किसने मजबूर किया? बिजनेसमैन ने हमें धमकी दी थी, कर्ज बढ़ाने की धमकी, परिवार को नुकसान पहुंचाने की धमकी। हम डर गए थे। हम हर दिन रोते हुए पेड़ काटते थे। हम जानते थे कि हम गलत कर रहे हैं। बिजनेसमैन और नीता दूर खड़े उनकी बातें सुन रही हैं। दोनों के चेहरों पर घबराहट साफ दिखाई देती है। बिजनेसमैन धीरे से, इन लोगों को चुप कराओ। मुखिया कांपती आवाज में, अब बहुत देर हो चुकी है। अगर तुम्हें पहले अपनी गलती का एहसास हो जाता तो शायद ये गांव बच जाता।
बच्चा हाथ में टूटा हुआ पौधा लेकर। क्या हमारे पेड़ वापस आएंगे? पूरा चौक कुछ क्षणों के लिए बिल्कुल शांत हो जाता है। किसी के पास उस मासूम सवाल का जवाब नहीं होता। कभी कभी एक बच्चे का सवाल हजारों भाषणों से ज्यादा भारी पड़ जाता है। दूर से पुलिस जीप की सायरन सुनाई देती है। 2 पुलिस जीप गांव में प्रवेश करती हैं। उनके पीछे कुछ पुलिसकर्मी उतरते हैं। इंस्पेक्टर पूरे गांव का निरीक्षण करते हैं। कटे हुए पेड़, टूटी हुई सड़क, भूस्खलन, तबाह घर सब देखते हैं। यहां क्या हुआ? साहब, ये कोई प्राकृतिक दुर्घटना भर नहीं है। ये इंसानी लालच का परिणाम है। साहब, हम सच बताना चाहते हैं। पेड़ काटने वालों का मुखिया पूरी घटना बताता है। बिजनेसमैन की धमकियां, मुखिया की अनुमति, नेता का समर्थन, सब कुछ विस्तार से। इंस्पेक्टर ध्यान से सुनते हैं। एक कांस्टेबल मोबाइल में पेड़ काटने वालों का मुखिया का बयान रिकॉर्ड करता है। साहब, हमने उस दिन इनके घर के बाहर की बातें भी सुनी थीं। हमने पेड़ कटते हुए वीडियो भी बनाए थे। एक युवक अपना मोबाइल इंस्पेक्टर को देता है। उसमें वीडियो चलता है। बिजनेसमैन मजदूरों को धमका रहा है। मुखिया पैसे वाला बैग ले रहा है। इंस्पेक्टर वीडियो ध्यान से देखते हैं, फिर बिजनेसमैन की ओर मुड़ते हैं। क्या ये वीडियो झूठा है? बिजनेसमैन घबराकर, नहीं, मेरा मतलब। नेताजी, आप कुछ कहना चाहेंगे? ये सब राजनीतिक साजिश है। कानून सबूत देखता है, बहाने नहीं। जब सच के साथ सबूत भी खड़े हो जाएं, तो झूठ की उम्र बहुत छोटी रह जाती है। इंस्पेक्टर अपने कांस्टेबल्स को इशारा करते हैं। कांस्टेबल्स आगे बढ़ते हैं। गांव वाले चुपचाप सब देख रहे हैं। बिजनेसमैन पीछे हटने लगता है। इंस्पेक्टर साहब, हम बात करके मामला सुलझा सकते हैं। कानून बिकता नहीं है। कांस्टेबल्स बिजनेसमैन को पकड़ लेते हैं। हथकड़ी लगा दी जाती है। मुझे छोड़ दो। नेता गुस्से में आगे आता है। तुम जानते नहीं मैं कौन हूं। आज आप सिर्फ एक आरोपी हैं। कांस्टेबल्स नेता को भी हथकड़ी लगा देते हैं। मुखिया सिर झुकाकर खड़ा है। मुखिया जी, गांव की रक्षा करना आपका कर्तव्य था, लेकिन आपने अपने पद का दुरुपयोग किया। मैं अपनी लालच में अंधा हो गया था। काश मैंने गांव वालों की बात मान ली होती। पछतावा जरूरी है, लेकिन उससे खोया हुआ जंगल वापस नहीं आता। कांस्टेबल्स मुखिया को भी हथकड़ी लगा देते हैं। तीनों आरोपियों को पुलिस जीप की ओर ले जाया जाता है। कानून देर से पहुंचा, लेकिन पहुंचा जरूर। लालच चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों ना लगे, अंत में न्याय की जीत होती है। पुलिस जीप्स गांव से निकल जाती हैं। गांव वाले एक दूसरे की ओर देखते हैं। दुख अभी भी है, लेकिन अब उनके चेहरों पर उम्मीद की एक नई किरण दिखाई देती है। कुछ सप्ताह बाद, सुबह का समय, बारिश के बाद का साफ आसमान, सूरज की सुनहरी किरणें पूरे गांव पर पड़ रही हैं। पहाड़ अब भी घावों से भरे हैं, लेकिन गांव में एक नई उम्मीद दिखाई दे रही है। जहां पहले भूस्खलन हुआ था, वहां अब गांव वाले सफाई कर रही हैं। कुछ लोग मिट्टी समतल कर रही हैं, कुछ लोग टूटे हुए रास्ते ठीक कर रही हैं। बच्ची छोटी छोटी पौधे लेकर खड़ी हैं। प्रकृति हमें हमेशा दूसरा अवसर देती है, लेकिन उस अवसर का सम्मान करना हमारी जिम्मेदारी होती है। गांव वालों ने तय कर लिया था कि अब वे वही गलती कभी दोहराएंगी नहीं। दादाजी अपने हाथ में एक पौधा लेकर खड़ी हैं। उनके आसपास पूरा गांव इकट्ठा है। आज से हर परिवार कम से कम 5 पेड़ लगाएगा। ये केवल पौधे नहीं, हमारे बच्चों का भविष्य है। हाँ। बच्चा आगे आता है। उसके हाथ में वही पौधा है जो पहले टूट गया था। अब वो एक नया पौधा लेकर मुस्कुरा रहा है। दादाजी, इस बार हम बहुत सारे पेड़ लगाएंगे ताकि कोई पहाड़ फिर कभी ना टूटे। दादाजी मुस्कुराते हुए। हाँ बेटा, और इस बार पूरा गांव इनकी रक्षा करेगा। पेड़ काटने वालों का मुखिया आगे आता है। मैंने अपने हाथों से पेड़ काटे थे, अब उन्हीं हाथों से हजारों पेड़ लगाऊंगा। बाकी मजदूर भी आगे आते हैं। हम भी। पूरा गांव मिलकर पौधे लगाना शुरू करता है। बच्चे पानी डालते हैं, महिलाएं मिट्टी भरती हैं, किसान बांस की सहारी लगाते हैं, बुजुर्ग बच्चों को पौधे लगाने का सही तरीका सिखाते हैं। सूर्यास्त का समय। बच्चा और दादाजी एक पहाड़ी पर खड़े हैं।
वे नीचे गांव को देखते हैं। दादाजी, क्या ये पौधे भी एक दिन इतने बड़े हो जाएंगे? जरूर बेटा, अगर हम इन्हें प्यार देंगे तो ये हमें जीवन देंगे। प्रकृति हमारी सबसे बड़ी संपत्ति है। जब हम जंगल काटते हैं तो केवल पेड़ नहीं गिरते, हम अपना भविष्य भी खो देते हैं। भारी बारिश, बाढ़, भूस्खलन, ये केवल प्राकृतिक घटनाएं नहीं, कई बार हमारी अपनी गलतियों का परिणाम भी होती हैं। याद रखिए, एक पेड़ केवल ऑक्सीजन नहीं देता, वो मिट्टी को संभालता है, बारिश के पानी को रोकता है, हजारों जीवों को घर देता है और हमारी आने वाली पीढ़ियों की रक्षा करता है। आज एक पेड़ लगाइए ताकि कल किसी गांव को ऐसी तबाही ना देखनी पड़े। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही प्रेरणादायक वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।